क्या होगा अगर किसी रॉकेट पर बिजली गिर जाए, सुनने में ये बड़ा ही अजीब लगता है, लेकिन ऐसा हो चुका है। दरअसल 14 नवंबर 1959 को जब दूसरी बार चांद पर जाने के लिए अपोलो 12 को लॉन्च किया गया, तो लॉन्च होने के सिर्फ 36 सेकंड बाद स्पेसक्राफ्ट पर एक जोरदार बिजली गिरी, जिससे फ्यूल सेल्स डिस्कनेक्ट हो गए और सिस्टम के साथ साथ कुछ सेंसर्स को भी नुकसान हुआ। इससे पहले वो उसे ठीक करने के लिए कुछ करते, 15 सेकंड के बाद दोबारा एक और बिजली गिरी। इस बार एस्ट्रोनॉट्स डरने लगे और एल्टीट्यूड इंडिकेटर भी उड़ गए। इन सब के बावजूद भी मिशन को कैंसिल नहीं किया गया और एस्ट्रोनॉट्स चांद पर जाकर जिंदा भी वापस आ गए।